रेसिपी है चिकन बोल रहा हूँ ऐसे। ये फर्स्ट इलायची डाला हूँ, थोड़ा सा इलायची, ये इलायची है थोड़ा सा। उसके बाद मैंने डाल दूँगा कस्तूरी मेथी। इसके बाद मैंने कस्तूरी मेथी डालने के बाद इसको थोड़ा सा चलाऊँगा। चलाने के बाद में ऐड करूँगा ये जिंजर गार्लिक पेस्ट है। जिंजर गार्लिक पेस्ट है, थोड़ा सा डाल दो जिंजर गार्लिक पेस्ट। उसके बाद इसको चलाऊँगा। चलाने के बाद इसमें थोड़ा सा और घी ऐड कर दूँगा। ये पूरा डालडा ऐड कर दे रहा है, डालडा है पूरा डाल दिया हूँ ग्रेवी में। ये मछली ग्रेवी है, ग्रेवी है। इसके बाद मैंने लास्ट फिनिशिंग में इसको थोड़ा सा ब्राउन करूँगा। ब्राउन करने का बाद में ब्राउन करने के बाद में इसमें ये पूरा फ्राई होएगा अच्छा से। ब्राउन होने के बाद मैंने इसको ऐड करूँगा। ऐड करना है मेरे को कश्मीरी चिल्ली पाउडर। ये ब्राउन होने के बाद में ये मछली ग्रेवी है, कश्मीरी चिल्ली पाउडर डाल रहा हूँ मछली ग्रेवी के लिए। एक पैकेट पूरा डाल दिया हूँ, कश्मीरी चिल्ली पाउडर डाल दिया हूँ। उसके बाद इसको थोड़ा सा गर्म पानी डाल रहा हूँ। थोड़ा सा इसको मसाला का एक करने के बाद में ये मसाला थोड़ा सा डाला। अच्छा से और स्लो फायर में रख देंगे जब तक पक जाएगा। पकने का बाद मैंने इधर सॉल्ट थोड़ा यूज करूँगा। सॉल्ट यूज कर लिया हूँ। सॉल्ट यूज करने के बाद में इसके बाद में पक गया तो ये टमाटर डाल रहा हूँ। टमाटर पेस्ट डाल रहा हूँ पूरा। टमाटर पेस्ट पूरा डाल रहा हूँ उसमें। इसके बाद नमक है, ये टमाटर पेस्ट डाल दिया हूँ। इसके बाद इसको थोड़ा सा फ्राई देता हूँ थोड़ा सा पकने के लिए। ये मछली ग्रेवी है, किसी में भी डाल सकते हो। इंडियन रेसिपी है, इंडियन रेसिपी है। ये ग्रेवी बनाने के प्रोसेस में बता रहा हूँ, वो लिंक में दे दूँगा मैंने इसलिए। उसके बाद मैंने ऐड करूँगा इसमें थोड़ा से एक बॉल काजू ऐड कर दूँगा। एक बॉल काजू पूरा ऐड कर दिया इसमें। अभी फुल काजू ऐड कर दिया। ये फुल काजू है। इसको अच्छा तरीके से थोड़ा खौला लूँगा। खौलाने के बाद इसको मछली ग्रेवी आप घर की रेसिपी है, घर में भी बनाए खा सकते हो, कहीं भी बना के खा सकते हो, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये इजी रेसिपी है। ये होटल या रेस्टोरेंट या सब जगह में ओरिजिनल ग्रेवी में बना रहा हूँ, कोई डुप्लीकेट नहीं है इसमें, कोई ट्यूनिंग का कोई ये नहीं है। इसमें घर का रेसिपी है और ये चिकन मटन सब में यूज कर सकते हो। पनीर नॉन वेज कभी भी घर में भी बना सकते हो। मेरे लिए ये अभी फुल मैंने इसको ऐड कर दे रहा हूँ। काजू पेस्ट फुल ऐड कर दिया। काजू पेस्ट ये फुल काजू पेस्ट डाल दिया मैंने। काजू पेस्ट डालने के बाद में इसको मैंने इधर साइड कर दिया। अभी थोड़ा इसको खौलाऊँगा, थोड़ा जोर से खौलाऊँगा। खौलाने के बाद में ये सबको मैंने थोड़ा साइड किया हूँ। ये पूरा अच्छा से भूनूँगा। भूनने के बाद में इसमें पूरा से ग्रेवी का फ्लेवर आएगा। कुछ फ्लेवर नहीं आया, पूरा 1 मिनट 20 मिनट इसको आप थोड़ा सा पकाना है। ये पनीर बटर मसाला में भी डाल सकते हो, किसी में भी पान से वगैरह घर में भी किसी में भी आप यूज कर सकते हो। थोड़ा सा स्लो रख दिया हूँ। घर की रेसिपी है, कोई ये नॉर्थ इंडियन रेसिपी है। ऑल फूड में चलता है, चाइनीज नॉर्थ इंडियन सब में यूज़ कर सकते हो। मछली ग्रेवी है, चना मसाला में भी यूज कर सकते हो, बटर चिकन में भी यूज कर सकते हो, पनीर बटर
कर सकते हो, कोई इसमें ये नहीं है, ये नॉर्मल है रेसिपी, और इसमें ज़्यादा कुछ नहीं। मेरे लिंक में पूरा एड्रेस दे दूँगा, सब दे दूँगा, मेरे लिंक के नीचे दे दूँगा, मेरे लिंक में सब दे दूँगा। लिंक में जो मेरे नाम में लिंक है, मैं पूरा रेसिपी डाल दूँगा, जितना जो बनाया उसके रेसिपी डाला हुआ है। और ये अभी थोड़ा से पकने का दिया आ गया, देखो ये पकने का कलर में आया है। ये पूरा 1 घंटा लगेगा इसको फुल रेडी होने के लिए। घर पे 1 घंटा तो कोई वेट नहीं कर सकेगा, इसीलिए मैंने इसको आपको रेसिपी बताने के लिए जल्दी रेसिपी के लिए मैंने एक ऐड किया। मेरा नाम SK रफ़ीक है, मैं वेस्ट बंगाल से हूँ। मैं केरला में वर्किंग करता हूँ, पूरा बैक वाटर में सेफ मिलता था। मेरा प्रॉपर घर है, एड्रेस ही कर्नाटक में, नॉर्थ इंडियन तंदूर का स्पेशलिस्ट हूँ। ये मेरा ग्रेवी आज रेडी हो रहा है, मखनी ग्रेवी का फुल प्रोसेस आपको मैंने दिखा दिया। ये प्रोसेस है, इसमें आप लास्ट फिनिशिंग में घी यूज करोगे या डालना, लास्ट में इसको एंड फिनिश में 1 ब्लॉक बटर, आधा किलो बटर डाल देना। उसके बाद इसको धीमे आंच पे छोड़ देना। क्रीम अभी यूज नहीं करने, क्रीम जब कुक होगा खाना बनाने का टाइम में उसमें डालने का। ये इंशाल्लाह ये ग्रेवी बहुत ही शानदार ग्रेवी है, चटपटा ग्रेवी है। और इंशाल्लाह मैं इसके लिए बहुत मेहनत करता हूँ। मेरे को सब्सक्राइब करो, बेल आइकन डालो। मेरा नाम SK रफ़ीक है, मैं वेस्ट बंगाल से हूँ। मैं सब्सक्राइब करो, मेरी रेसिपी मेरे नीचे लिंक में दे दूँगा, सब करिए। और रेसिपी लिखा हुआ मेरे नाम में, सब्सक्राइब करो, स्क्राइब करो। मेरे को अच्छा लगे तो शेयर करो। खुदा हाफिज़, अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार।